तो अटे बार 2023 के चुनाव की तैयारियां चल रही है, जोरा शोरा स्टार्ट ही समझो आप। कल दिव्या जी को तो टिकट मिल गयो, फाइनल हो गयो, और बीजेपी को मिलियो कौन 4-5 नाव भी है, भेर जी को है, भाई मंडा साहब को और बड़ा सिमू सिंह जी को है। तो आपको अट जयती आवास और आपको कहीं विचार रही अट दिव्या जी कड़ो काम करे हो, क्या है मामलो? काम सा ठीक करे। अच्छा ठीक है, ठीक करे हो। आपकी विचारधारा कौन कहीं है पार्टी? हमारी विचारधारा ऐसा, हमारी पार्टी बीएसपी। अच्छा बीएसपी बसपा बहुजन समाज पार्टी। बिल्कुल बिल्कुल। तो बसपा आप रे ओशियन किन कहीं मिल रही है? हाल फिलहाल फाइनल हो को नहीं, फाइनल हो जन। अच्छा था पड़ जी। तो कहने मतलब बसपा राजस्थान में पहले भी कितनी सीटें आप 5-6 सीट आई? 6 सीट आई। अच्छा तो आप बसपा चाहो के मतलब बसपा मिले कोई उम्मीदवार? बिल्कुल। कौन तैयारी कर रही हो आप बसपा हटो? तो हाल फिलहाल तैयारी चल रही है, बहुत कैंडिडेट। तो कैंडिडेट कितना है? कोई अब आदमी हटे चल तो फिर तो लोगों को काम भी करावे, बढ़िया मजबूत कैंडिडेट बने हुए। हाल फिलहाल नाम घोषित हो को नहीं, पण हो जाएगी। अच्छा कहने मतलब आपकी विचारधारा बसपा है साथ है। बहुत बढ़िया, धन्यवाद। आपको कहीं नाम है? राजू राम जी कहीं जाती? मेघवाल जयत्यवास। बहुत बढ़िया साहब। और आपने दिव्या जी कड़ो कहीं काम करे हो आपके? दिव्या जी ठीक ही करे लारे सरकार में। हाँ आप हुए जड़ो करे। अच्छा और भी अब कांग बीजेपी में आप बेराराम जी भी तैयारी कर रही है, मंडा साहब है, और आपने आप किन बढ़िया चाहोगे भाई दूजो टिकट मिले? क्या मामलो है? हमारा तो साहब बीएसपी है। अच्छा आप बाकी आप हमारा लोग नहीं मिले। आप रो काको सा कहीं विचार है? मोरे बीएसपी है साहब। अच्छा बीएसपी का तो आप कौन कहीं टिकट कोई टिकट हम दावेदार कोई आई जड़ देव नहीं आई कोई नोटा मा तिरका दे सामान पूछा काको हर का नहीं पर हां बीएसपी में पक्का। कहने का मतलब आप बहुजन समाज पार्टी हो? बिल्कुल बिल्कुल। और आपकी बहुजन समाज पार्टी कोई मजबूत कैंडिडेट हाँ उतारे तो बताओ कोई। अब उतारी ढाबड़ किने उतारी? मतलब चुनाव तो लड़ी पक्का ओसियों पक्का लड़ी बहुजन समाज पार्टी। मतलब है बीएसपी कैंडिडेट कोई भी बिल्कुल सिंबल आप बात मारो सिंबल है बीएसपी। आप रो कहना मतलब बस हाथी है, कोई भी आवे कोई भी कैंडिडेट आवे तो आप वन कैंडिडेट मतलब नहीं मन सिंबल मतलब पहले भी आप रो कोई रहे हो लारे कोई जीतियो कोई पार्टी कौन काम करे नहीं जीतियो नहीं सब बीएसपी में जाओ। अच्छा मेघवाल आप बीएसपी सब आती रहो। बहुत बढ़िया धन्यवाद। आपने आप रो कहीं नाम सर? हमारा कृष्णाराम नाम है। कृष्णाराम जी मेघवाल। आप रे कहीं विचारधारा? हमारे भाई है बीएसपी। बसपा अध्यक्ष है ओसियों। बसपा कहीं हो आप? मैं पूर्व विधानसभा अध्यक्ष हूँ। अच्छा विधानसभा पूर्व है आप? कहीं नाम है? कृष्णाराम नाम है। कृष्णाराम जी मेघवाल। तो कहीं बसपा रो किंग करे कहीं झुका देखो क्या मोल है? पश्चिमी राजस्थान में तो थोड़ा देखो कम है, लेकिन कैंडिडेट सब जगह चुनाव लड़ी। अच्छा और पूर्वी राजस्थान में तो बीएसपी बढ़िया सीटा पहले के 6 जीत नहीं। अच्छा अब के ज्यादा जीत। तो 6 सीटा जीत भी आई पछ बे विले हो गया पर कांग्रेस छात्र जात्री यार यान पछ देखो लोभ प्रलोभन बे गया, लेकिन बे खुद पिसता रहा। तो बन पार्टी अब गई एक बार 6 हार रहा है और नहीं टिकट नहीं मिले बन। अच्छा बन अब के बार राजस्थान में टिकट कौन दे? नहीं बिल्कुल नहीं। पैनल मतलब पार्टी के साथ रहे पर गद्दारी करी। अच्छा गद्दारी। तो आप लोग बीएसपी को राजस्थान में कितनी सीटा मत उतार रहा? कितना दावेदार जगह मजबूत है? पूरी 200 सीट मतलब जीता कैंडिडेट 60 सीट मत फोकस ज्यादा है। अच्छा 60 सीट मत आप जीत रहे हो। कितनी सीट आ रही है आप? बिल्कुल 60 सीट है। कितनी सीट आई राजस्थान में आप? 60 ऊपर आई। अच्छा तो आप बहुजन समाज पार्टी किंग मेकर बनी और जो किंग मेकर की भूमिका निभाई। बिल्कुल। तो बस विलर नहीं वेर अगर कोई पार्टी बने किंग मेकर बने तो जीता तो बढ़िया रहे। बिल्कुल भाई पार्टी री विचारधारा रहनी चाहिए। बात है बिल्कुल। यूं नहीं है कि पार्टी पूरी जगह लोग बस पाऊँ जीता है और लोग धोखो दूसरी पार्टी बढ़ गया। मंत्री पद लालच में गया। हाँ लेकिन बन मंत्री पद मिलियो को नहीं। गुड्डा साहब री आज स्थिति कहीं है बात। आप कहीं विचार सर? मारो बीजेपी है सर। बीजेपी में आप? तो बीजेपी में आप क्या मोल है किरो है साहब? मोल तो मैं आज तो कह मोल ही है। अच्छा कहना मतलब बीजेपी हाथ हो आप? बिल्कुल। बीजेपी में कौन अगर किन टिकट देवे तो बढ़िया रहे? किने भी देवे तो बढ़िया जाए बीजेपी है। अच्छा तो 5 साल वहाँ पर दिव्या जी हाँ आप केड़ो क्षेत्र में काम करे हो आप हुए जड़ करियो। अच्छा आप रो भी काम करियो हैं? कोई बीजेपी मोरे तो कहीं करियो बे कह रिया कि मैं भी कोई रोटी पहुंचाओ को नहीं। तो पानी को लाइट सर सड़कांगो सड़कारो मोरे कोई मतलब नहीं है साहब। अच्छा। मोरे बीजेपी है चाहे कांग्रेस। आप रो कहने तो मतलब आप बीजेपी के साथ हो? बिल्कुल। और बीजेपी 4-5 दावेदार अगर किन बढ़िया मिले तो अटो सीट निकाल सके आप रहे साहब? मोरे साहब तो महेंद्र सिंह ही है न बेराराम भी है। अच्छा आप दोनों ने मिले तो आप रहे साहब टिकट? आप कहने मतलब बीजेपी हाथ हो? तो मैं आज आयो जयत्यवास काको सा आप रो कहीं विचार है कि पार्टी रो? मैं तो साहब की समर्थन करो आप? हम तो संघ के साथ हैं, जो संघ कैसा है वहाँ वोट देंगे। अच्छा संघ भारतीय जनता पार्टी जनसंघ आरएसएस जनसंघ हो गया मतलब भी देगा पार्टी उनके साथ में हो? जो पार्टी कैसा होगा बीजेपी दो बीजेपी में देंगे। अच्छा और हमारा
जो ML है वो तो बेराराम सिंह होलित है। अच्छा कने मतलब पहली बेराराम जी जितुड़ा भी टाइम अब अभी जाए कुछ भी और बेराराम ही है हमारा तो। अच्छा आपको बेराराम जी टिकट मिल रही हो? बिल्कुल अच्छा आज तक मिलियो कौन नहीं दिव्या जी फाइनल हो दिव्या जी फाइनल हो। और भी कोई निर्दलीय चुनाव लड़ी और पार्टी बसपा भी दावेदारी कर रही है, भी लोग कह रही है कि बसपा ही उतार रही है नहीं तो क्या अनमोल है? उन बीजेपी ने कोई डिबेट नहीं पड़ा। हाँ वो आपनो कहना मतलब आप रहे हिसाब लड़ी चुनाव सब आप कहना मतलब आप भारतीय जनता पार्टी के हाथ हो। बिल्कुल बिल्कुल। और बेराराम जी ने अगर टिकट मिले तो बेराराम जी के साथ हैं। बेराराम जी क्या क्या मामला रही जीत सके? बेराराम जी जो पिछले 5 साल में विकास किया ना हाँ। वो अब का आएगा तो भी इतना विकास नहीं होगा। दिव्या जी क्या कोई भी MLA नहीं आएगा ना तो हमारे गांव में इतना विकास नहीं होगा। जो 5 साल में पिछले बेराराम कार्यकाल में हुआ था ना अच्छा। वो नहीं होगा। कहना मतलब आप बेराराम जी खुश हो पूरा? खुश है बिल्कुल। अगर बेराराम जी बने तो बेराराम जी बने तो आप बढ़िया मतलब बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जैतियावास में क्या मामला बेर जी रे? बहुत बढ़िया है मामला। लगभग कितना वोट है पहल के जैतियावास राजपूत निर्दलीय खड़ा उस टाइम 216 वोट आए थे। जैतियावास ग्राम पंचायत 1800 वोट है 1800 वोट हो अपन बीजेपी 1000 प्लस जावे। बिल्कुल। तो आप कहना मतलब बीजेपी हाथ हो। बिल्कुल। अगर बेराराम जी ने मिले ना मतलब सीट क्या रेट है मामलो सीट टक्कर फुल जीत है बेराराम जी जीत रहे। बहुत बहुत धन्यवाद काको सा मैं आयो आज आप गांव में और चुनाव की रणबेरी बज चुकी है। लोग आवे पार्टी वाला भी आई आप गने सब आई बिल्कुल आई। तो कांग्रेस को तो दिव्या जी ने दे दियो, बीजेपी आज दियो कौन? तो आप किन विचारधारा वो से हम देखना चाहो किन देखना चाहो? मैं तो दिव्या जी ने देखना चाहूँ। अच्छा आप विचारधारा दिव्या जी ने? दिव्या जी ने आप 5 साल काम हुयो बढ़िया बढ़िया हुयो। अच्छा। घनी रोड़ा निकली, अच्छा घनी टंकियां बनी, अच्छा सब काम हमारे। बिजली को बढ़िया हुयो? बिजली बढ़िया हुयो। अच्छा सब काम में हमारे मतलब दिव्या जी रो मामलो बढ़िया है। बढ़िया है। तो आप कहना मतलब पूरे गांव में 1800 2000 वोट बतावे। हाँ। तो अगर अटे दिव्या जी के हमारे तो मतलब 200 वोट मार दिव्या जी जैतिया मुँह जीत निकले। मतलब 200 वोटों आप जैतिया जीत नहीं करे दिव्या जी के पक्ष में रहे ज्यादा। तो आप 5 साल में बढ़िया काम हुई? बढ़िया काम हुआ हमारे 5 साल में कोई कमी नहीं आई। अच्छा आप कोई भी अटे जावे लोग हर समाज के साथ हमारे हर समाज रहते है कोई भी गयो पुरो तो अच्छा उन काम कर मेल लियो हजे नहीं मेल लियो। अच्छा तो मेरे परिवार नहीं मदेना परिवार आप कितने साल में जुड़ा? मैं तो 11 साल में जुड़ा हूँ। अच्छा पीढ़ियों में जुड़ा होगा? मैं तो पीढ़ियों आप लोग काम बढ़िया करा हो? मारे मतलब गया तो बढ़िया बढ़िया मारे मतलब काम बढ़िया करे हो। अच्छा अच्छा आप मतलब बहुत तगड़ो काम मारे काम बढ़िया करियो सर। अच्छा तो आप दिव्या जी हाथ हो? मैं तो हाथ है सर दिव्या जी मतलब हम भाई साहब राम राम सर। राम राम जय भीम सर। जय भीम जय भीम। तो क्या मामलो आपने क्या चल रही है? हमारे बहुत बढ़िया बढ़िया मामलो है। आप के साथ वाटे? मैं हूँ BSP साथ है बहन बसपा बहन मायावती के साथ। अच्छा तो बहन मायावती विचारधारा का थान क्या लगी कि आप जुड़िया क्या? बहुत बढ़िया आम आदमी मतलब न्याय दिलावे। अच्छा और संविधान अनुसार काम। राजस्थान में थारो नेतो कौन है जको वो थारो आवाज उठावे थारा हाथ रेवे कौन नेतो? राजस्थान में तो लाल चुनाव में तो ज्योति भाटी साहब बेटी अच्छा बेचुनाव लड़ी कोई घोषित हुई को नहीं। और अबे जो कैंडिडेट उतर गई नेता मतलब कैंडिडेट उतरी उनके साथ और भी थारो मतलब कोई तकलीफ हुआ कोई मतलब धरना हुआ प्रदेश में? हमारे भगवान सिंह बाबा है प्रदेश अध्यक्ष गंगानगर है भगवान सिंह बाबा। अच्छा बंग नेतृत्व में राजस्थान में? राजस्थान में पुखराज फाइटर है नागौरा प्रदेश। तो आप बस बाग विचारधाराओं? हाँ बस पा रहे हैं वोट बस पानी दे। अच्छा हाथिर शिमिल है उन बात वोट देना चाहिए हार हुए चाहे जीत मतलब हार जीत कोई मतलब नहीं। वन कांग्रेस बीजेपी में कहीं लेना कैंडिडेट बढ़िया रहे ना आपको बस जीते कोशिश करा जीते कोशिश पूरी रही जीते। कितना वोट मिला पिछली बार आपको? पिछली बार वोट मिले लगभग 15,000। एक बार अटे साहित्य सिमू सिंह जी लड़े सिमू सिंह जी लड़ी बेटे में कितना वोट मिला? 30,000 करीब मिलिया बेटे। 30,000 वोट मिले। देवड़ा साहब भी लड़िया भी लड़िया 40,000 वोट मिलिया। अच्छा धीरे धीरे मजबूत पार्टी मतलब ग्रोथ कर रही है। तो आपने पूरा भरोसा है कि अगली बिल्कुल बरोबर इस बार क्या रही मामला बसपा को? हर कदम पे प्रयास करना हमारा काम है। बिल्कुल बिल्कुल। आप दुख तकलीफ में कोई आप नेता पूरी आपके जो पार्टी हमारी आवाज उठाती है ना, जो हमारे हितों के लिए बोलती है, जो हमारे लिए संघर्ष करती है, जो हमारे संविधान के लिए लड़ती है, वो पार्टी हमारी है। बिल्कुल बिल्कुल आप विचारधारा हमारा हाथ है। बाकी चुनाव के टाइम कोई पार्टी और बोलती है, वादे और करती है, काम और करती है, पक्षपात और करती है, जातिवाद और करती है। तो दिव्या जी आप 5 साल में रहे अल्लाह रे काम क्या न करियो? करियो आप खास आदमी और काम करियो। तो थारी बात होनी कौन करना? हमारा कौन नहीं होनी गरीब वाली बात कारण कहीं वो हमारी मर्जी है, हमारे सत्ता है। आप गया कौन पद है गया कौन बांग करने कहीं बात? मैं तो जा नया बैग निकले 5 वोट। अच्छा तो आप बात मानी क्यों कौन कारण कहीं रहे हो? कारण हमारी मर्जी मतलब एमएलए जीतिया के बाद में तो 5 साल में तो पूरी जनता विधानसभा पूरी को होना चाहिए। क्या सिर्फ तो काम कम करे काम कम करे बस करना चाहिए। हमारी बात चुनाव है
चुनाव टाइम हर आदमी री पूछ हुए गए लोगों को मैंने भी नहीं पूछ हुए कि मैंने वोट देना है, ठीक है नहीं। चुनाव निकले बाद में 5 साल कौन गायब है सब, कोई अच्छा 5 साल में कम सुना कोई नहीं सुने, ठीक है बहुत ना। बढ़िया। मैं आज बीएसपी गांव जयतेवास सुखराम नाव मारो। बिल्कुल आप बस पर हाथ हाँ बस बार हाथ तन मनु हाथ हाँ बस हाँ ऊपर ताई पुगान बाबा ताई बाबा भीमराव जी की हाँ जय हो। जय हो जय हो। कहने का मतलब आज जयत्यवास आयो और मैं लोगों को मानस जानू लोग अटे 36 कौम रा लोग आयोड़ा है और लोग आज अटे जको राशन मिल रही है राशन ले जाऊन भी आया और लोगों में मिलूं रामा सामा भी हुआ अपना मिलना हुयो अलग अलग पार्टियां लोग। हाँ तो अब सरकार ने पूछा गऊ क्या बंद करिया आगे भी भेजा तो आप रो कहीं नाम है? मानो भगवान सिंह है सर। भगवान सिंह जी राजपूत सर किस सारा सोलंकी। सोलंकी हाँ सर। और आप रेट क्या अनमोल चल रही हो? दिव्या जी भी आप तैयारी कर रही है, दिव्या जी ने टिकट मिल गयो, उन भेर जी तैयारी कर रही है, सिमू सिंह जी है, महेंद्र सिंह जी है, मंडा साहब है, तो आप रे क्या रही है? हमारा कोई प्रत्यक्ष हो, हम बीजेपी के साथ है, हम बीजेपी के साथ है, कोई प्रत्यक्ष हो। अच्छा आप रो कहने रो मतलब है कि आप भारतीय जनता पार्टी हाथ हो? बिल्कुल विचारधारा आप रही बिल्कुल। तो अट अपने जयत्यवास को क्या रही भारतीय जनता पार्टी रो? बहुत अच्छा बढ़िया मोल है। पिक्चर बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। अच्छा कहने मतलब आपके भारतीय जनता पार्टी अटो जयत्यवास जीते? बिल्कुल कितना वोट? 100%। मतलब कितना वोट एक्स्ट्रा मिला जीत हर कितने? साल अच्छा वोट हम जीतन जा रहे हैं। अच्छा तो आप रो इस क्षेत्र में बढ़िया है बीजेपी की पकड़। अगर आप बेराराम जी सियोल दे तो क्या मामलो रहे? बहुत अच्छा रहा, कोई बिहारी सिंह हो, शंभू सिंह हो, मंडा हो, कोई भी हो। अच्छा आप कहने मतलब आप विचार था भारतीय जनता पार्टी? भारतीय जनता पार्टी के साथ है हम। अच्छा पूरा मतलब पूरा बहुत बढ़िया मामला बहुत कहना मतलब आप भारतीय जनता पार्टी के सपोर्ट में हो? बिल्कुल। अगर भारतीय जनता हुई थी अभी 2 कैंडिडेट खड़ा हुए, महेंद्र सिंह और बेहर जी। अच्छा समझो महेंद्र सिंह खड़े नहीं होते तो बेहर जी की तो इन 100% बार जीती। अब कोई नई दिल्ली और भी आ जाओ तो नहीं अब की नहीं भाई चल रही है कोई टिकट नहीं देवे कि नहीं तो अब सिमू सिंह जी के नहीं नहीं उधर जी मैदान में। नहीं अब की बार उन्हीं में? बीजेपी के साथ है, कोई भी हो जो एक बार गलती हो गई वो दोबारा नहीं करेंगे। बिल्कुल कहना मतलब आप पूरा बीजेपी हाथ हो कोई भी टिकट आवे। बीजेपी के साथ। आप रो कहीं मानस है? हमारा तो बीजेपी रहे। आप भी बीजेपी में हो? आप बीजेपी आप साहब? मैं तो सही तो दिन तो बीजेपी मान हमके बोतल में बैठा। अच्छा आप बोतल में जा रही है? हाँ बोतल में जा रही है कोई हमको नहीं। बिल्कुल जानो भी चाहिए अलग अलग पार्टी अलग अलग हाँ विचार अलग अलग ऐसा हमके खुला बोतल में जाओ। बिल्कुल एंड बैर दी हो टिकट नहीं दियो तो बीजेपी में रहो कोई नहीं एंडे इधर बीजेपी में रहो बड़ा बोतल में चाहिए कोई लो। अच्छा यूं आ बड़े गए हाँ बड़ा है आदमी का देखा जाए मतलब बेरजी ने टिकट मिले ना आप जना बीजेपी में रहो सर। आरएलपी ने टिकट नहीं मिले जना आपा की आरएलपी नहीं मिला तो कोई मतलब कोई नहीं। बेरजी ने नहीं मिला जना पचकट जा बैर दिन नहीं मिल घर से बैठ रहे हो कटे नहीं जाओ। यूं कौन काको वोट तो देनो पड़ के नहीं देओ वोट आपकी विचारधारा नहीं वोट दो ही कौन सा नहीं मिली दिन बस आड़ कर दे आटे सरवन डॉग रहे। अच्छा शरण जी आरएल वे उन्हें मिले तो दिन मैं चुनाव तो लड़े ना मैंने साहब टिकट आप नहीं ले दिन बस बैर जी है अच्छा कहना मतलब बान नहीं देना बेरजी रहत रहो बैर जी रात रहे मेहरबान देना बाहर हाथ जाओ बोतल रहत रहो बोतल रात आप क्यों गांव होइए ओ काई ये मारो नाम जगदीश नैन है। जगदीश जी नैन हो? हाँ सर। तो आप बागर जी नैन हाँ जगह हटो पहली चुनाव पंचायत समिति को लड़ियो हटो जयत्यवास नहीं लड़ियो सर। नहीं नहीं हटो पहले बीजेपी लड़ियो पहली बीजेपी में लड़ियो सर अब बार लड़ियो थारे हटा तुंडी जीतीड़ा तो जीती उड़ा है तो बे इस बार कहीं है बे बोल नहीं रहा पार्टी के बारे में या बार वो लड़नो मोने ध्यान पहली नहीं तो रखते, हटो पहली तो ओशिया हमारो बात चलती के बार भाई कैंडिडेट है बागर जी नैन हो सके नहीं भागीरी जी नैन नहीं वैसा। अब लड़े कौन बे हाँ चुनाव हाँ तो मतलब आप सरुण जी डॉग लड़ी जन तो अन्य कैंसिल है। अच्छा शरण जी आप लागे लड़ सके चुनाव विचार है तो क्या रही आपको आरएलपी अगर टिकट मिले तो 35,000 वोट डला ही अच्छा 35,000 जीते कौन बच क्या रही नहीं जीत बैठ रही जी आज जीतना दिए ही कौन सा यहाँ मन कहने मतलब आपकी विचारधारा है विचारधारा है सर। अच्छा भेरजिन मिली ना आप भेरजी हाँ भैराराम मिले जन भैराराम बहुत बढ़िया धन्यवाद आप ही बीजेपी भेरजी रे क्यों नहीं बीजेपी कोई भी बीजेपी है। बहुत बढ़िया धन्यवाद आज मैं आया हूँ जयत्यवास ग्राम पंचायत में और लोगों मानस जानने वास्ते लोग अलग अलग पार्टी और 36 कौमरा लोग अट बैठा है तो आप आर के मीडिया ने ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो आर के मीडिया पेज ने फॉलो करो आप सबका धन्यवाद अभिनंदन।